जय श्री राम भाइयों, जय गौ माता की। मैं मोनू बंजारा, बांदरवाड़ा बजरंग दल से। मुझे बहुत से लोग हैं जो बोल रहे हैं कि मोनू बंजारा को गौ माता की रक्षा के लिए पेमेंट मिलता है, तो उनको मैं एक बात साफ कर देता हूँ, मुझे इस चीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं मिलता है। जो पेमेंट लगता है वो मेरी जेब से लगता है। और कोई भाई है मेरे जो कंपाउंडर है, वो भी हेल्प कर देते हैं कभी कभी, उनका भी धन्यवाद। और जो लोग पेड़ काटने की कोशिश कर रहे हैं, गिराने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे निवेदन है कि सपोर्ट नहीं कर सकते तो ऐसी हरकतें भी ना करें। और बहुत से लोग हैं, उनकी कमेंट्स आ रही है कि भाई आपकी उम्र बढ़े, सपोर्ट मिल रहा है उनकी तरफ से। भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपको, ऐसे प्यार बनाए रखें और सपोर्ट रखें। जय श्री राम, जय गौ माता की।